वालेकुम सब भाइयों को ईद मुबारक। आज का ब्लॉग है सी व्यू साइड का और आज ईद के पहले दिन हम जा रहे हैं सी व्यू साइड जी। अभी हम लोग पहुँचे हैं टिक रोड के पास और काफ़ी ट्रैफिक है। आज ईद का दिन है। अभी तक हम लोग रास्ते में ही है, अभी तक सी व्यू पहुँचे नहीं और थोड़ी देर में पहुँच जाएंगे। हम रास्ते में रुके हुए हैं अभी। ये लोकेशन अच्छी थी इसीलिए हमने बोला लोकेशन चेक कराएं आपको, अपने व्यूअर्स को दिखा देंगे। जगह का नाम बताएं। हाँ, कराची गंदा नहीं है, कराची साफ भी है। हाँ। कभी कराची की सफाई भी दिखा दिया करें, हमेशा गंदी गंदी जगह ही दिखाते रहते सब लोग। तो अब हम इस टाइम सी व्यू पे पहुँच चुके हैं। ईद का दिन है और ये लाइफ में फर्स्ट टाइम मैं सी व्यू पे ईद वाले दिन मतलब आया हूँ। वैसे तो खैर बहुत दफ़ा आए और मेरे साथ है जुबैर ऑफिशियल और पीछे बिल्कुल हमारे इस टाइम है थोड़ा सवारी, इससे थोड़ा बच के क्योंकि जानवर है तो फिर जाहिर सी बात है। आ जाओ तारिक भाई हमारे साथ हैं। अपने व्यूअर्स को दिखा और पंजाब वालों के लिए बहुत अच्छी वीडियो है ये, पंजाब वाले देख लें। अच्छा जी, ये है हमारा सी व्यू जिसके लिए जाते हैं। यहाँ पर आके बहुत ही इंजॉय करते हैं लोग आके यहाँ पर। इंजॉय होता है यहाँ पर, आप देख रहे हैं माशाल्लाह बहुत। कितने लोग आए ईद का दिन होने के बावजूद। आवाम बहुत ज़्यादा आई हुई है यहाँ पर और ये पानी इस टाइम ऊपर आया हुआ है, पानी इस टाइम ऊपर आया हुआ है और इतनी गर्मी है और ठंडा पानी, मज़ेदार, बहुत ठंडा पानी है, बहुत ज़बरदस्त, कोई मज़ा आ रहा है। आप लोग बताएं जी कौन कौन सी व्यू घूम चुका है और कौन कौन किस किस को शौक है सी व्यू पे आने का, कमेंट में बताएं। और कमेंट में बताएं। अगर आप नहीं आ सकता तो हमें बताएं, हम आपको लेकर आते हैं। क्यों दानिश भाई? जी जी बिल्कुल। और इस टाइम पानी ये आमिर भाई इसमें बता दीजिएगा वीडियो में खर्चा किसका होगा? आपका? खर्चा मेरा भाई, मेरी जिम्मेदारी है। देख लें, अगर आवाम आपके पास पहुंच गई तो आप ला नहीं पाएंगे। नहीं मैं ले आऊँ, अल्लाह मालिक है। अल्लाह मालिक। चलें जी, बहुत शुक्रिया। बहुत ऊपर और आसमान और पानी, यहाँ से तो एक ही मंजर पेश हो रहा है इस टाइम। क्या बात है, क्या बात है। और ये देखें दोस्तों, लोग नहा भी रहे हैं बहुत सारे। हमारे जेड के ऑफिशियल नजर नहीं आ रहे, आगे हैं जेड के ऑफिशियल। और सैम दानिश अली जो है वो पानी का मज़ा लेते हुए, पानी बहुत ऊपर है, आप देख रहे होंगे, नज़र आ ही रहा है। और ये दानिश भाई हमारे पीछे यहाँ इंजॉय करें, बिल्कुल यहाँ कर आप इंजॉय करें। यहाँ आप महसूस करेंगे, अपना आपको फ्री महसूस करेंगे। आए यहाँ पे। हाँ बिल्कुल बिल्कुल। मेरे ख्याल में कराची में रहने वाला हर शहरी यहाँ आ चुका होगा, लेकिन फिर भी हम यहाँ आके अपने इंजॉयमेंट कर रहे हैं। और आप लोग भी आए, इसी तादाद में लोग आए हुए हैं। बड़ी हैरत हो रही है मुझे, ईद वाले दिन लोग तादाद में आए हुए हैं और बहुत इंजॉय कर रहे हैं, बहुत मज़ा आ रहा है। और इस टाइम पानी बहुत ऊपर है, पानी ये वापसी जा रहा है पानी वापस जाते हुए और पाँव के नीचे से मट्टी निकल गई है। जब ये वापस जाता है तो पाँव के नीचे से मट्टी निकालता हो जाता है, उसका भी बड़ा मज़ा आता है। देखो कितना अच्छा मंजर है। ये बात पानी वापस जा रहा है, पानी आ रहा है। पानी इस टाइम बहुत ऊपर है। तो गाइस आप बताइएगा वीडियो कैसी लगी ईद के दिन की। आप लोगों के लिए स्पेशल ईद के दिन हम लोग सी व्यू पे आए हैं और आप लोग भी दूसरे तीसरे दिन आए, एंजॉय करें। अल्लाह हाफिज़, अल्लाह हाफिज़।